गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम करेंगे हिंदी कविता चिड़िया। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। चिड़िया रानी तुम हो पेड़ों की रानी। सुबह सवेरे उठ जाती हो, न जाने क्या गाती हो। क्या तुम भी पढ़ने को जाती हो या नौकरी करने को जाती हो? शाम से पहले आती हो, बच्चों का दाना लाती हो। भर भर चोंच खिलाती दाना, चूं चूं चहक सुनाती गाना। बच्चों, अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। बाय बाय।